बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, मूंग के हालात इस वक्त बहुत ज़्यादा नाजुक हो चुके हैं। मूंग बर वक्त मिलर्स को न मिलने पर दिन ब दिन रेट्स में तेज़ी बनती जा रही है। इस वक्त सिंध, हैदराबाद और फैसलाबाद का भरपूर मुकाबला देखने को मिल रहा है। अगर बारिश के बाद हालात का जायज़ा लिया जाए तो मूंग डैमेज होने का ख़तरा लाहाक है। डैमेज माल सिंध, हैदराबाद ना उठाए तो फिर फैसलाबाद मार्केट पर दबाव काफ़ी बढ़ जाएगा और इसी दबाव की वजह से मार्केट गिर सकती है। अदरवाइज़ कोई चांस नज़र नहीं आ रहा कि मार्केट क्रैश करे। स्टॉकिस्ट खामोश बैठने वाला नहीं है। अगर रेट्स का जायज़ा लिया जाए तो आज 9,000 वाला स्टॉक पहाड़ नज़र आ रहा है, तो कल 10,000 से 11,000 रुपये ख़रीदारी में भरपूर हिस्सा लिया जा सकता है। गला मंडी पिपला में 9,500 रुपये, जबकि फैसलाबाद मार्केट 10,000 पर काम हो चुके हैं। ख़रीद फ़रोख्त में एहतियात से काम करते रहें। मज़ीद स्टॉकिस्ट के लिए ये भी ज़रूरी है कि वो छाना पास माल को ख़रीद करके अंदर रखे, क्योंकि ज़्यादातर खोट की वजह से ही नुकसान कर देते हैं। मज़ीद बारिशों की वजह से मार्केट में कमी का रुझान देखा जा सकता है। यहाँ पे बड़ी एहतियात के साथ माल की ख़रीदारी करनी चाहिए और यहाँ पे ज़मींदार को भरपूर चांस मिल रहा है कि वो अच्छे रेट्स पे अपनी फसल को फ़रोख्त कर सकते हैं। थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफ़िज़।